हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल वीके टेक्निकल सोल्यूशन में। दोस्तों आइए, आज हम साइड में विजिट किए हैं, बात करेंगे छत की पाइपिंग का कुछ रूल के बारे में, कैसे डालते हैं। ठीक है, हम पीछे साइड से स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले हमारा एक बेडरूम है, बेडरूम से कनेक्ट किए हैं, 2 कैंसिल लाइट कनेक्ट कर दिए हैं और एक फैन बॉक्स से गिराए हैं यहाँ पे नीचे पॉइंट के लिए। ठीक है, इसके बाद एक इस वाली दीवार में हम गिराए हैं पूरब साइड का, और एक साइड में हमारा कॉर्नर में हो गया कैंसिल बॉक्स। ठीक है, और इस रूम को भी वहाँ पर गिरा दिए हैं चारों तरफ। उसके बाद आए हैं कैंसिल लाइट में यहाँ दिए हैं, इसका मेन हम यहाँ से कनेक्ट कर दिए हैं। ये हमारा गैलरी का पॉइंट है, जो कि गैलरी में हमने डीप लाइट दिया है, साइड में पाइप गिराया है। ठीक है, एक पॉइंट यहाँ गिरा दिए हैं दीवार में और एक वहाँ कैंसिल लाइट यहाँ। ये मेन हमारा सर्किट लाइन जा रहा है। ठीक है, मेन सर्किट लाइन आ रहा है और इससे कनेक्ट हम कर दिए हैं रूम नंबर 1। ठीक है, और रूम नंबर 2 का है देखेंगे, गैलरी में एक और फैन बॉक्स डाल दिए हैं सेंटर में, एरिया लंबा होने की वजह से। ठीक है, उसके बाद यहाँ से यहाँ गिरा दिए हैं। ये सप्लाई आगे चली गई है हमें, और आगे हम देखते हैं कैंसिल लाइट में दे दिए हैं और एक दीवार में डाल दिए हैं, और एक फैन बॉक्स से 4 कैंसिल लाइट डाले हैं चारों साइड में। कैंसिल लाइट 2-2 फीट छोड़ के दीवार से, बीम से 2-2 फीट छोड़ के डाला जाता है। ठीक है, एक इस दीवार में हमने पॉइंट डाल दिया है, और ये फैन बॉक्स हो गया है। इसका मेन उससे जोड़े दिया है। इस रूम का मेन और उस रूम का मेन, दोनों मेन हम एक में कनेक्ट कर रहे हैं। ठीक, आगे आइए। है दोनों कमरों में नो एक ही बगा है। डायरेक्ट बोर्ड दिया हाँ जी हो गया कैंसिल लाइट, फैन बॉक्स। नीचे से डाल ले रहा था, अगर नीचे वहाँ से आएंगे इसके नीचे से डाल दो।